इसमें तुम्हारे लिए कुछ है कृष्ण, सरप्राइज। अभी दिखाते हैं, रुक जाओ। क्या होगा बताओ, बताओ तुम्हारे लिए क्या है। क्या है? ये तुम्हारे लिए मैजिक प्रैक्टिस बुक। अच्छा है, अच्छा है कृष्ण। अरे अरे अरे, लव यू टू। मजा आया। अब कृष्ण पढ़ाई करेगा। अब कृष्ण पढ़ाई करेगा। ये देखो कितनी सारी बुक है, 1 2 3 4। आओ, कहाँ जा रहे हो? यही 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 सामने बैठो, खोलो।